Hello students, welcome to online classes of superconductivity. This is lecture number 2. I hope you people enjoyed the last lecture. In last lecture, we have discussed about the superconductivity, effects of magnetic field on the superconductivity and Meissner effect. Let's take a re-look in a short way. Now you know that what is the superconductivity? When temperature is decreased of any material, then there is a sudden disappearance of resistance below a certain temperature, and that certain temperature is known as the critical temperature. Okay, so when T becomes less than TC, then R becomes equal to zero, resistance becomes equal to zero, and your material becomes superconductor. And what is the effect of magnetic field? When magnetic field is applied, magnetic field can destroy the superconductivity. When magnetic field is applied and it becomes greater than a particular value, this is known as the critical value of magnetic field, then your material becomes normal conductor. Normal conductor. And what is the Meissner effect? In Meissner effect, when T is less than TC and H is less than HC, because the magnetic field should also be lower than the critical value of magnetic field, then what happens? Then we are having a material and now it becomes a superconductor. But when magnetic field is applied on the superconductor, then when magnetic field is applied on superconductor, then magnetic line of forces are expelled by the magnetic field. It means the inside, the value of magnetic field is zero. All lines are expelled by the superconductor, and this important effect is known as the Meissner effect. But when the magnetic, suppose we are increasing this magnetic field, and when this magnetic field becomes greater than HC, then again it becomes a normal conductor. So that is all about the last lecture. Today we will discuss about London equation, London penetration depth, and BCS theory. These three are the most important question from exam point of view as well as understanding point of view, because up to now we are having just the experimental data, what we are getting experimentally, but the main thing is explanation. We have to explain every experimental result, why we are getting the zero resistance, why we are getting the zero value of magnetic field. Ab isi ko explain karne ke liye bachcho aur feel karne ke liye hame ab conductor ke andar jana padega. जैसे अब देखो, अब पीरियड आपका लॉकडाउन का है, अब बाहर तो जा नहीं सकते हैं, इसीलिए हम एक काम करते हैं, हम कंडक्टर के अंदर ही चलते हैं, ठीक है बच्चों? और कंडक्टर के अंदर, अब सोचो आपको कंडक्टर के अंदर अगर आप जाओगे तो क्या दिखेगा? वहां पे आपको एटम्स दिखेंगे, उन एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स दिखेंगे, और फिर मोशन इलेक्ट्रॉन्स की दिखेगी, एटम्स की दिखेगी, ये हम कंडक्टर के अंदर जाके ही देखते हैं. तो आप तैयार हैं, चलते हैं हम कंडक्टर के अंदर. ये सुपर कंडक्टिविटी है, तो हम सुपरमैन की तरह चलते हैं बच्चों. तो ऐसे हाथ उठाओ और ऐसे हम चलो चलते हैं अब कंडक्टर के अंदर. अरे हम आ गए कंडक्टर के अंदर, लेकिन आप एक चीज देखो, यहां तो हम आए थे सुपरमैन बनके और अब बन गए हम मिस्टर इंडिया, क्योंकि हम आपस में देख ही नहीं पा रहे एक दूसरे को. यहाँ तो कुछ स्फीयर है और ये व्हाइट स्क्रीन है, तो यहाँ पे बच्चे आप देखेंगे, लेकिन देखो आप यहाँ एटम्स को देख पा रहे हैं. ये एटम्स आपको स्फेरिकल शेप में दिख रहे हैं. आप सोच रहे हैं कि एटम्स तो स्फीयर होंगे, नहीं. मैं फिर आपको रिपीट कर रहा हूं बच्चे, ये जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं ये जस्ट विजुअलाइजेशन के लिए है कि मटेरियल्स के अंदर एटम्स के साथ क्या होगा सुपर कंडक्टिंग स्टेट में और नॉर्मल स्टेट में, और इलेक्ट्रॉन्स के साथ क्या होगा सुपर कंडक्टिंग स्टेट में और नॉर्मल स्टेट में. इट इज जस्ट अ विजुअलाइजेशन. अब आप इसको रियलिटी मत मान के चलना कि हम सच में एटम्स के अंदर जा सकते हैं और सच में आपका एटम का जो शेप है वो स्फेरिकल है. ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है? तो अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आप ध्यान से देखो बच्चों, यहाँ पे देखो आपके एटम्स है, ठीक है?
अभी एटम्स हैं, दे आर कंटिन्यूअसली वाइब्रेटिंग, और इनके आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब आप एक चीज देखो, ये जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है, अगर यही इंसुलेटर होता तो इसके अंदर ये बंधा होता, क्योंकि वो टाइटली बाउंड होता है। लेकिन कंडक्टर के केस में आपको पता है कि आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन इज लूजली बाउंड विद द रे एटम, ठीक है? तो कैसे होगा, जैसे आप थोड़ा सा भी इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करोगे, ये इलेक्ट्रॉन इस एटम से चला जाएगा एंड इट बिकम फ्री टू मूव इनसाइड द कंडक्टर ओनली, ठीक है? अब आ जाओ देखो, अब नाउ व्हेन सम इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड देन इलेक्ट्रॉन स्टार्ट अ मोशन इन वन डायरेक्शन, ठीक है? अगर वो एक डायरेक्शन में चलेंगे तो यहाँ पे कोलिजन होगा, यानी उस मोशन को अपोज करेगा ये कोलिजन, और इसी को हम नाम देते हैं रेजिस्टेंस का, ठीक है बच्चों? अब आप एक काम करो, अब आप टेम्परेचर को कम करो। देखो टेम्परेचर को अगर हम कम करेंगे तो ये देखो इनकी जो वाइब्रेशंस हैं वो कम होती चली जाएंगी, कम होती चली जाएंगी, और जब आपका परफेक्ट जीरो को इसको बोलते हैं, एट एब्सोल्यूट जीरो केल्विन, एट एब्सोल्यूट जीरो पे आपका क्या होगा, ये सारी जो वाइब्रेशंस एटम्स के अंदर है वो सारी रुक जाएंगी, और आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो विदाउट कोलिजन, विदाउट ऑब्स्ट्रक्शन फ्रीली मूव कर सकता है, एंड योर मटेरियल बिकम सुपर कंडक्टर। लेकिन ये कब हुआ, ये तो जीरो केल्विन पे हुआ ना, लेकिन एक्चुअल में होता क्या, एक्सपेरिमेंटली वी फाउंड एट अ क्रिटिकल टेम्परेचर। अब बात यही आई कि ऐसा कैसे हो सकता है कि आपकी वाइब्रेशंस कम नहीं हुई है लेकिन फिर भी यहां पे रेजिस्टेंस जीरो हो चुका है। इसका मतलब ये तो पक्का है कि यहां जो मामला है वो कोलिजन का नहीं है, यानी यहां पे जो हम रेजिस्टेंस की जो जीरो जीरो की बात हम कर रहे हैं ना, कि जो रेजिस्टेंस के इतना कम होने की बात कर रहे हैं, वो कोलिजन एटलीस्ट नहीं है, ये कुछ और है, इट इज समथिंग एल्स। और इस कुछ और को ही हमें समझना है कि ये है क्या, हम इसको कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है? अब देखो, अब हमें यहाँ पे इसी सुपर कंडक्टिविटी को इक्वेशंस की टर्म्स में समझना पड़ेगा, क्योंकि अब तक एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं, तो हमें इक्वेशंस यहाँ इसकी बनानी पड़ेंगी कि why we are getting the superconductivity and how we can explain the superconductivity using mathematical equations। अब ये mathematics को समझने के लिए बच्चों कुछ important सी चीजें हैं जिसका आपको पता होना चाहिए। Normally क्या है कि बच्चों को पता तो होता है लेकिन problems हैं feelings में, वो उन concepts को feel नहीं कर पाते, और feelings अगर नहीं है तो फिर हमें वो चीजें ना वो अच्छी नहीं लगती, वो ऐसे लगता है कि जस्ट ये तो टास्क है, ये तो पेपर के लिए आया है कि हम पेपर के लिए क्रैम करेंगे और बस पेपर में लिखेंगे और वो साफ, यानी उसका कोई पार्ट हमारा फीलिंग का बनता ही नहीं, कोई हैप्पीनेस का पार्ट बनता ही नहीं। थोड़ा सा फील करने के लिए ना हमें विजुलाइज करना पड़ता है और बेसिक्स को पूरा क्लियर करना पड़ता है। अब आप देखें तो हम उसी थोड़ा सा बेसिक्स की, थोड़ा सा ज्यादा नहीं है, हम उसी बेसिक्स की एक बार बात करेंगे। तो यहाँ पे हम बात करेंगे, देखो बच्चे, कंसेप्ट ऑफ मैग्नेटिक बिहेवियर, लाइक व्हाट हैपन व्हेन ए कंडक्टर इज प्लेस्ड इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड। नाउ फर्स्ट वी आर हैविंग अ मैग्नेटिक फील्ड, ये देखो जो आपका मैग्नेटिक फील्ड है बच्चे वो किसकी टर्म्स में होता है, इन टर्म्स ऑफ मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस, और ये कहां से कहां आती है, नॉर्थ टू साउथ, यानी ये आपका क्या है, दिस इज द ओरिजिनल मैग्नेटाइजिंग फील्ड। अब यहाँ पे देखो, अब व्हाट इज द वैल्यू ऑफ, दिस इज द ओरिजिनल मैग्नेटाइजिंग फील्ड एंड रिप्रेजेंटेड बाय एच इज द मैग्नेटाइजिंग फील्ड विच इज यूज टू मैग्नेटाइज अ मटेरियल। अब ये देखो, जैसे मैग्नेटाइजिंग फील्ड किसी भी स्पेस से निकलेगा तो स्पेस के अंदर अब क्या होगा, अब ये आपका क्या बना है, नाउ दैट इज द मैग्नेटिक फील्ड। अब यहाँ पे व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड इज द नंबर ऑफ लाइंस क्रॉसिंग नॉर्मली हेल्ड यूनिट एरिया एट दैट पॉइंट, एंड दैट इज द बी, एंड बी डिपेंड्स अपॉन व्हाट, बी डिपेंड्स अपॉन द परमेबिलिटी ऑफ दिस स्पेस, एंड सपोज द परमेबिलिटी इज म्यू नॉट, देन द बी वुड बी इक्वल टू म्यू नॉट एच, ठीक है? यानी अगर परमेबिलिटी की वैल्यू ज्यादा होगी तो मैग्नेटिक फील्ड की भी वैल्यू ज्यादा होगी। यानी परमेबिलिटी को क्या बोलेंगे, अब हम परमेबिलिटी में भी डिफाइंड एज द ईज विद विच द मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस कैन क्रॉस एनी मीडियम।
अब हम एक कंडक्टर लेके आते हैं और उस कंडक्टर को मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस के बीच में रख देते हैं. व्हाट हैपेंस, कुछ मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस इसके अंदर से क्रॉस करेंगी. अगर वो अंदर से क्रॉस करेंगी तो इसके अंदर एक अपना मैग्नेटिज्म अब डेवलप होगा और उसी को हम क्या बोलते हैं, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, एंड इट इज डिफाइंड एज द मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट डेवलप्ड पर यूनिट वॉल्यूम. और ये जो अपना मैग्नेटिज्म इसके अंदर डेवलप होगा वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एच. तो यहाँ पे एक क्वांटिटी आती है आपकी जिसको हम बोलते हैं सुसेप्टेबिलिटी. एंड व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ सुसेप्टेबिलिटी, सुसेप्टेबिलिटी इज डिफाइंड एज द ईज विद विच दिस स्पेसिमेन गेट्स मैग्नेटाइज, एंड दैट इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ एम बाई एच. जितना ज्यादा एम होगा उतनी ही ज्यादा सेप्टेबिलिटी होगी. ठीक है, अब एक चीज देखो बच्चों, अगर इसके अंदर अपना मैग्नेटिज्म आया है तो मैग्नेटिज्म आया तो इसकी भी अपनी मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस होंगी. वो कैसे मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स, सपोज सपोज वी आर एज्यूमिंग जैसे ही लाइनें गई ऐसी ही लाइनें, ऐसा ही मैग्नेटिज्म इसने इसके अंदर प्रोड्यूस किया, यानी दिस फेस नाउ बिकम्स एज ए नॉर्थ पोल एंड दिस फेस नाउ बिकम्स एज ए साउथ पोल. तो लाइनें क्या होगा, यहां से लाइन निकलेंगी और वापस साउथ में एंटर कर जाएंगी. ठीक है बच्चों, देखो यानी नॉर्थ से लाइनें निकलेंगी साउथ में एंटर कर जाएंगी और अंदर साउथ टू नॉर्थ चलेगा. सेम यहां से लाइनें निकलेंगी और एंटर वापस यहीं कर जाएंगी. ये देखो, सो दीज आर द लाइन बिकॉज ऑफ द एम, दीज आर द लाइन बिकॉज ऑफ द एच. इसकी अंदर की लाइनें अब यहां से निकलेंगी और ये देखो ऐसे, ठीक है, यहां से निकलेंगी यहां पे एंटर कर जाएंगे. नाउ लेट्स टेक वन पॉइंट पी. पी नाउ व्हाट हैपेंस एट पी पॉइंट. अब इस पी पॉइंट पे मुझे बताओ, देखो टोटल एच की वजह से तो इतनी लाइनें थी आपकी, कुछ लाइनें एम की वजह से भी बढ़ी हैं, तो मुझे बताओ पी पॉइंट पे तो ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा बच्चे. तो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बी एट पी, द वैल्यू ऑफ बी एट पी इज द मैग्नेटिक फील्ड बिकॉज ऑफ द एच एंड दैट इज द बी नॉट. सपोज दिस इज द बी नॉट, सपोज इट इज द मैग्नेटिक फील्ड इन वैक्यूम बिकॉज ऑफ द एच, बी नॉट प्लस द अनदर मैग्नेटिक फील्ड बिकॉज ऑफ द मैग्नेटाइजेशन बिकॉज ऑफ दिस एम. तो यानी यहाँ पे आप आपका बी पे जो जो यानी यहाँ पे जो आपका मैग्नेटिक फील्ड है एट पी, अब ये दोनों का कॉम्बिनेशन होगा, बी नोट का भी होगा और बी एम का भी होगा. ओके बच्चों, अब लिखो यहाँ पे, नाउ व्हाट इज द बी एम, नाउ लिखो यहाँ पे व्हाट इज द बी नॉट, बी नॉट इज इक्वल टू म्यू नॉट एच, बी एट पी इज इक्वल टू म्यू नॉट एच प्लस व्हाट इज द बी एम, बी एम इज इक्वल टू म्यू नॉट एम. ओके, एंड दिस इज इक्वल टू नाउ म्यू नॉट एच इज प्लस म्यू नॉट, म्यू नॉट एंड कीप द वैल्यू ऑफ एम फ्रॉम दिस इक्वेशन जाई एच. ओके, सो वैल्यू ऑफ बी एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बी, सपोज नाउ सपोज म्यू इज द परमेबिलिटी, सपोज म्यू इज द परमेबिलिटी, सपोज म्यू इज द परमेबिलिटी, परमेबिलिटी ऑफ द स्पेसिमेन. अब इसकी जो परमेबिलिटी है, अगर मान लो इसकी परमेबिलिटी आपकी म्यू है एंड देन यूर बी वुड बी, देन बी बी वुड बी इक्वल टू म्यू एच, म्यू एच इज इक्वल टू टेक द म्यू कॉमन, म्यू नॉट कॉमन, म्यू नॉट वन प्लस जाई एच, एच से एच कैंसिल, तो आपका क्या बचा, म्यू बाय म्यू नॉट, म्यू बाय म्यू नॉट इज इक्वल टू वन प्लस जाई, एंड म्यू बाय म्यू नॉट में बी टेकन एज ए रिलेटिव परमेबिलिटी, तो म्यू आर इज इक्वल टू वन प्लस जाई. सो दिस इज द रिलेशन बिटवीन सुसेप्टेबिलिटी एंड रिलेटिव परमेबिलिटी. ओके ओके, नाउ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे है. देखो जाई इज व्हाट, जाई इज द सुसेप्टेबिलिटी इज द रेशियो ऑफ मैग्नेटाइजेशन टू द
इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। अब इस केस में देखो, इस केस में जो एच की डायरेक्शन थी, देखो एच की भी यही डायरेक्शन है और एम की भी यही डायरेक्शन है, दोनों की सेम डायरेक्शन है। अगर सेम, हाँ एम की वैल्यू हो सकता है एच से छोटी हो, अगर एम की वैल्यू एच से छोटी है तो जाई की वैल्यू एक से कम है, लेकिन अगर ये परमानेंट मैग्नेट है, परमानेंट अगर मैग्नेट है तो उसके अंदर तो एम की वैल्यू ज्यादा होगी ना एच से, तो अगर एम की वैल्यू ज्यादा होगी तो जाई एक से ज्यादा होगा, और उन मटेरियल्स को हम क्या बोलते हैं, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। ठीक है, जब ये एक से कम है उसको हम क्या बोलेंगे, पैरामैग्नेटिक मटेरियल। लेकिन अगर डायमैग्नेटिक मटेरियल है, व्हाट आर द डायमैग्नेटिक मटेरियल, डायमैग्नेटिक मटेरियल्स आर दोज मटेरियल्स विच आर रिपेल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड। अब बात यह आती है कि रिपल्सन कैसे होता है। देखो, सपोज वी आर हैविंग द डायमैग्नेटिक स्पेसिमेन, डायमैग्नेटिक स्पेसिमेन, तो आपका ये एच आया, तो एच की अब ये लाइनें अंदर नहीं जा पाएंगी। अब मुझे बताओ, अब ये लाइनें जो है आपकी, जो एच की जो लाइनें हैं, जो एच है वो अंदर नहीं जा पाएगा। क्यों नहीं जा पाएगा, बिकॉज देर इज ए इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन डेवलप्ड इनसाइड द स्पेसिमेन विच अपोजेस दिस एच। यानी ये एम को आप एच, ये एम जब एच को अपोज करेगा तभी आपकी जो लाइनें हैं ये इसके अंदर एंट्री करेंगी नहीं, और ये लाइनें इसके बाहर से निकल जाएंगी। मीन्स एग्जैक्टली नाउ इट इज प्रोड्यूसिंग इट्स ऑन मैग्नेटिक फील्ड, नाउ दिस साइड बिकम्स एज ए नॉर्थ पोल एंड दिस साइड बिकम्स एज ए साउथ पोल, एंड इट इज प्रोड्यूसिंग द सेम एम बट एग्जैक्टली इन द अपोजिट टू एच। देखो एम की वैल्यू सेम है लेकिन वो एच के एग्जैक्टली अपोजिट है, दैट्स व्हाई द टोटल मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड द स्पेसिमेन इज जीरो एंड योर मटेरियल बिकम डायमैग्नेटिक। और इसकी सेसेप्टेबिलिटी क्या होगी, देन द सेसेप्टेबिलिटी वुड बी इक्वल टू एम बाई एच, वेयर वैल्यू ऑफ एम बिकम्स नाउ द वैल्यू ऑफ एम इज इक्वल टू एग्जैक्टली माइनस एच। इफ इट इज अ परफेक्ट डायमैग्नेटिक देन इट्स वैल्यू बिकम्स इक्वल टू माइनस वन। यहाँ पे एक तो बात पक्की है कि अगर वैल्यू माइनस में है सेप्टेबिलिटी की, तो वही मटेरियल क्या होंगे आपके, डायमैग्नेटिक मटेरियल। और यही केस था ना आपका मेसनर इफेक्ट के अंदर। अभी और इम्पोर्टेंट बेसिक्स हैं, मैक्सवेल इक्वेशन। देखो जब हम सुपर कंडक्टिविटी को समझेंगे तो वही इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की इक्वेशन है, तो एक बार वो मैग्नेटिक जो मैक्सवेल्स इक्वेशंस भी हम लिख लें। तो व्हाट आर द मैक्सवेल इक्वेशन, मैक्सवेल इक्वेशन, फर्स्ट इक्वेशन आपकी क्या है, चार्ज प्रोड्यूसेस इलेक्ट्रिक फील्ड एंड दैट इज गिवन बाय डेल डॉट ई इज इक्वल टू रो बाय एप्सिलॉन नॉट। वेयर डेल इज व्हाट, डेल इज अ डेल ऑपरेटर, डेल इज आई डी बाय डी एक्स प्लस जे डी बाय डी वाई प्लस के डी बाय डी जेड, दैट इज द ऑपरेटर, डेल इज द डिफरेंशियल ऑपरेटर। नाउ दिस इज द वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी क्यू। देखो इसके साथ कंफ्यूज नहीं होना, रेजिस्टिविटी को भी हमने रो से ही रिप्रेजेंट किया था, यहां पे हम रो क्यू लगा देते हैं। ओके, द सेकेंड इक्वेशन इज डेल डॉट बी इज इक्वल टू जीरो। What is the meaning of this equation? Magnetic line of forces are continuous in nature. They always follow closed loop. And the third is curl of E. What is the meaning of curl? When we take the cross product with the del, curl of E is equal to minus partial derivative of magnetic field with respect to time. Okay? So what it means? Varying magnetic field can produce electric field. And the fourth equation is the curl of B and it is equal to mu naught J, where J is the current density, plus mu naught epsilon naught dE by dt. What it means? It means current can produce a magnetic field and varying electric field can also produce a magnetic field. So this is all about the Maxwell equation. Now let us come to the superconductivity. We know about basics of magnetism and Maxwell equation. Ab hum superconductivity ko explain karne ki koshish karte hain using Maxwell equation. Lekin jab hum aisa karne ki koshish karenge
तो एक कॉन्ट्राडिक्शन आएगा। तो इसलिए मैंने देखो यहाँ पे पहले ही लिख दिया बच्चों, कॉन्ट्राडिक्शन ऑफ मैक्सवेल इक्वेशन। ये मैक्सवेल इक्वेशन का नहीं है, ये सुपर कंडक्टिविटी को एक्सप्लेन करने की वजह से आया। जैसे कैसे, नाउ वी नो दैट व्हेन टी इज लेस देन टी सी देन व्हाट हैपेंस, योर रेजिस्टिविटी बिकम्स इक्वल टू जीरो। दिस इज द रेजिस्टिविटी, देन योर रेजिस्टिविटी बिकम्स इक्वल टू जीरो, ओके, और रेजिस्टेंस बिकम्स इक्वल टू जीरो। क्लियर? नाउ वी नो व्हाट इज द रिलेशन, नाउ वी नो वन मोर रिलेशन, जे इज इक्वल टू सिग्मा ई, वेयर जे इज द करंट चार्ज डेंसिटी एंड सिग्मा इज द कंडक्टिविटी एंड ई इज योर अप्लाइड इलेक्ट्रिक फील्ड, ओके, एंड व्हाट इज द सिग्मा, सिग्मा इज इक्वल टू 1/ρ। सो नाउ योर, नाउ कीप द वैल्यू ऑफ सिग्मा, रो जे इज इक्वल टू ई। When t is less than tc, rho is equal to 0, then e becomes equal to 0. Is it clear? Then e, the value of electric field inside the superconductor becomes equal to 0. Okay? But now let's take Maxwell equation number 3. We know that curl of E is always written as minus dv by dt. Now what is the value? Now according to the definition of superconductivity, E becomes equal to 0. So when E becomes equal to 0, so this entire equation becomes equal to 0. It means when the derivative of B becomes equal to 0, it means that B must be equal to constant. B must be equal to constant, but remember one thing, what was the case of Mazur effect? What was the case of Mazur effect? When T becomes less than TC and H becomes less than HC, then your B is equal to zero. Then your B is equal to zero, but now we are getting the B must be equal to constant. इसका मतलब क्या है? देखो बच्चों, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि अगर आपका सुपर कंडक्टर है कि उसमें जितना मैग्नेटिक फील्ड पहले था, यानी टीसी पे, जस्ट टीसी पे जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू थी, बाद में भी वही रहेगी। लेकिन ये देखो, ये इक्वेशन तो कुछ और ही कह रही है। नहीं, ये इक्वेशन के मेसनर इफेक्ट क्या कह रहा है, ये भी तो एक एक्सपेरिमेंटल आउटकम है। मेसनर इफेक्ट ने बोला कि बी इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो इनसाइड द सुपर कंडक्टर। अब ये मुझे बताओ, ये दो इक्वेशन है, अब ये देखो दोनों में ये कुछ अलग है, ये कुछ अलग है, तो इसी को देखो सेम। यानी देखो, अब ये दो इक्वेशन है, ये बी को कांस्टेंट बता रही है, ये बी को जीरो बता रही है, लेकिन ये भी सुपर कंडक्टिविटी से आया है, ये भी सुपर कंडक्टिविटी से आया है। नाउ वी नीड टू रिवाइज द मैक्सवेल इक्वेशन फॉर सुपर कंडक्टिव, बिकॉज नाउ वी कुड नॉट एक्सप्लेन सुपर कंडक्टिविटी यूजिंग मैक्सवेल इक्वेशन, बिकॉज वी आर गेटिंग द कॉन्ट्राडिक्शन, ओके, एंड द न्यू इक्वेशन वुड बी यूअर लंडन इक्वेशन। Now move on, next topic, London equations. These equations were introduced in 1935 to explain the superconductivity and to eliminate the ambiguity appeared in Maxwell equations. Okay? ये लगता है कि लंदन इक्वेशंस लंदन में आई होंगी तभी इनका नाम लंदन रख दिया, ऐसा नहीं है। लंदन इक्वेशंस वर गिवन बाय टू लंदन ब्रदर्स, फ्रीज लंदन एंड हिंज लंदन, बोथ वर जर्मन physicists. To explain the superconductivity in the best way, London brothers assumed that there are two types of electrons, normal electrons, and super electrons. Concentration of normal electrons would be large when temperature is greater than TC. And concentration of super electrons will be large when temperature is less than TC. Means in superconducting state, they assumed that there are a different type of electrons. Okay? Why they assumed? उन्होंने ऐसा क्यों assume किया? क्योंकि जो normal electrons हैं, उसकी क्या property है? Like charges always repel each other. यानी दो electrons का आपस में repulsion होगा। अगर सुपर कंडक्टिविटी में हम रिपल्सन को एज्यूम करते हैं
तो वहां कोलिजन ज्यादा होता है। इसलिए उन्होंने उस टाइम पे ये एज्यूम किया कि कुछ अलग तरह के ही इलेक्ट्रॉन्स हैं जिसको नाम दिया गया सुपर इलेक्ट्रॉन्स। हालांकि इसके एक्सप्लेनेशन फिर बाद में आई है, लेकिन उस टाइम पे ये नाम दे दिया गया कि दीज आर द सुपर इलेक्ट्रॉन्स। ओके, सपोज द कंसेंट्रेशन ऑफ सुपर इलेक्ट्रॉन इज रिप्रेजेंटेड बाय एन एस एंड द कंसेंट्रेशन ऑफ नॉर्मल इलेक्ट्रॉन इज रिप्रेजेंटेड बाय एन एन। एंड व्हाट इज द कंसेंट्रेशन? द कंसेंट्रेशन इज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर यूनिट वॉल्यूम। एंड इन सुपर कंडक्टिंग स्टेट व्हेन टी इज लेस देन टीसी, एन एस इज ऑलवेज वेरी वेरी लार्ज इन कंपेरिजन विद द कंसेंट्रेशन ऑफ नॉर्मल इलेक्ट्रॉन। सो वी कैन नेग्लेक्ट द नॉर्मल इलेक्ट्रॉन। सो दे जस्ट कंसिडर्ड सुपर इलेक्ट्रॉन्स। ओके, नाउ लेट्स राइट डाउन द इक्वेशन। वी नो व्हेन सम इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड, राइट, सम इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड, देन व्हाट हैपेंस? देर वुड बी अ फ्लो ऑफ करंट, देर वुड बी अ फोर्स ऑन ईच चार्ज, एंड दैट फोर्स वुड बी इक्वल टू एफ वुड बी इक्वल टू चार्ज ऑन द इलेक्ट्रॉन एंड ई। ओके, एंड व्हाट वुड बी द एफ? एफ वुड बी द मास इनटू एक्सेलरेशन, एंड दैट वुड बी इक्वल टू ई। एंड व्हाट वुड बी द एक्सेलरेशन? वुड बी डी वी ए बाय डी टी इज इक्वल टू ई ई, वेयर वी वुड बी द ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ द सुपर इलेक्ट्रॉन। नाउ व्हेन इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड, ऑफ कोर्स देयर वुड बी सम करंट, एंड देर वुड बी अ करंट डेंसिटी। एंड वॉट इज द करंट डेंसिटी? यू नो दिस रिलेशन, आई इज इक्वल टू ए एन ई वी डी, वेर आई इज द करंट, ए इज द एरिया, एन इज द कंसेंट्रेशन, ई इज द चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, एंड वी डी इज द ड्रिफ्ट वेलोसिटी। एंड वट वुड बी द करंट डेंसिटी? जे, करंट डेंसिटी वुड बी जे इज इक्वल टू करंट पर यूनिट एरिया, दैट वुड बी एन ई वी डी। नाउ लेट्स राइट डाउन दिस रिलेशन फॉर सुपर इलेक्ट्रॉन। फॉर सुपर इलेक्ट्रॉन, करंट डेंसिटी फॉर सुपर इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू कंसेंट्रेशन ऑफ सुपर इलेक्ट्रॉन ई एंड वेलोसिटी ऑफ द सुपर इलेक्ट्रॉन। ओके, नाउ सपोज दिस इज द इक्वेशन नंबर वन एंड दैट इज द इक्वेशन। नाउ ऑन टेकिंग द डेरिवेटिव, ऑन टेकिंग डेरिवेटिव विद रेस्पेक्ट टू टाइम, विद रेस्पेक्ट टू टाइम ऑन बोथ द साइड, दैट वुड बी डी जे एस बाय डी टी इज इक्वल टू एन एस इज द कॉन्स्टेंट क्वांटिटी, कंसेंट्रेशन इज द कॉन्स्टेंट क्वांटिटी, सो दैट इज इक्वल टू डी वी बाय डी टी। ओके, सपोज इट इज इक्वेशन नंबर टू। नाउ कीप द वैल्यू ऑफ डी वी बाय डी टी फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, सो वी गेट डी जे एस बाय डी टी is equal to ns e, what is the dv by dt? dv by dt would be dv by dt is equal to e e by m. Now keep this value dv by dt in this equation. dv by dt is equal to e, that becomes e square e by m. Okay, and this equation were named as a first London equation. And what is the meaning of this equation? Now, when E becomes equal to zero, E becomes equal to zero, then JS is constant. JS is constant. What is the meaning of this thing? यानी आपका electric field zero है, आपने बाहर से field भी नहीं apply किया है, फिर भी करंट डेंसिटी कांस्टेंट होगी, यानी फिर भी वहां पे करंट रहेगा। और यही तो सुपर कंडक्टिविटी की, एक बार अगर वो इलेक्ट्रॉन आपके चल पड़े, एक बार अगर वो चल रहे हैं, तो फिर जो करंट डेंसिटी है सुपर इलेक्ट्रॉन के केस में, सुपर कंडक्टिविटी के केस में, वो हमेशा सेम रहेगी। एंड दिस टाइप ऑफ करंट इज नोन एज द परसिस्टेंट करंट। वो परसिस्ट करेगा, वो परसिस्ट करेगा, तभी हमने उसको परसिस्टेंट करंट का नाम दिया। ओके, नाउ लेट्स फाइंड आउट द सेकंड इक्वेशन। फॉर सेकंड इक्वेशन दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन। नाउ ऑन टेकिंग
on taking curl. What is the curl? Cross product with del on both the sides. On both sides of first equation of superconductivity. So, अब curl यहाँ पे आप लगाओगे तो क्या होगा? Curl, curl of dJs by dt is equal to ns constant, e square constant divided by m constant. So curl of E. अब ये curl अंदर चला जाएगा d by dt curl of js is equal to ns e square by m curl of E. अब हम मैक्सवेल इक्वेशंस का यूज करते हैं. नाउ लुक एट इक्वेशन नंबर थर्ड ऑफ मैक्सवेल. नाउ कीप द वैल्यू ऑफ कर्ल ऑफ ई इज इक्वल टू माइनस डीबी बाय डीटी. सो दिस इक्वेशन वुड बी डी बाय डीटी इज इक्वल टू एन एस ई स्क्वायर बाय एम. ऑन कीपिंग द वैल्यू फ्रॉम मैक्सवेल इक्वेशन टू माइनस dv by dt from Maxwell equation, from third Maxwell equation. Okay, now on taking the integration with respect to time on both the side. देखो यहाँ पे d by dt है, यहाँ पे d by dt है. अगर आप दोनों तरफ integration करोगे तो आपका बचेगा क्या? Now that would be curl of JS. Curl of JS is equal to minus NS E square by M d by dt khatam. So aapka kya bacha? Just B. Okay. And this is your second London equation. Now what is the significance of second equation? Automatically we are getting the another condition that at V is equal to 0, in this equation at V is equal to 0, at V is equal to 0, JS is curl of JS is equal to 0 means JS again constant. यानी यहाँ पे अब ये देखो बच्चों, हमने एक में E जीरो की कंडीशन आई है, एक में आपकी B जीरो की कंडीशन आई है. यानी जो कॉन्ट्राडिक्शन जो हमारे मैक्सवेल इक्वेशंस में आए थे, अब हमने नई इक्वेशन से, लंडन इक्वेशन से वो सॉल्व हो गए हैं. तो दीज टू आर द इम्पोर्टेंट इक्वेशन. हाँ बच्चों, अब आपकी दोनों इक्वेशंस आ चुकी है. दोनों इक्वेशंस में मेन जो चीज है वही है करंट डेंसिटी फॉर द सुपर इलेक्ट्रॉन. इसी का बिहेवियर दोनों इक्वेशंस में रिप्रेजेंट किया गया है. अब आगे के लिए हमने इन दोनों इक्वेशंस को यहाँ पे साइड में लिख लिया, इक्वेशन नंबर वन एंड इक्वेशन नंबर टू. अब देखो एक चीज देखो आप, हमने सुपर कंडक्टिविटी को एक्सप्लेन किया है, E इज इक्वल टू जीरो, B इज इक्वल टू जीरो की एम्बिगुइटी को सॉल्व किया है एक मैथमेटिकल चेन से. देखो कोई हमने नई मैथमेटिकल इक्वेशन नहीं लिखी है, लेकिन जो आपको इक्वेशंस पता थी उनकी हेल्प से ही हमारी अलग इक्वेशंस आ चुकी, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू. अब इसी मैथमेटिक्स, देखो मैथमेटिक्स की ब्यूटी देखो आप, कि ये जो मैथमेटिकल इक्वेशन आई है, अब इसी से ही थोड़ा सा आगे हम अगर जाएंगे तो एक और चीज, जैसे आपने मेसनर इफेक्ट किया था, मेसनर इफेक्ट में क्या था कि जैसे ही आपने सुपर कंडक्टिंग स्टेट पे मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस डाली तो अंदर क्या हो गया, अंदर मैग्नेटिक फील्ड आपका जीरो है. जीरो का मतलब है कि क्या पूरे कंडक्टर के अंदर वो जीरो है या वो कहीं तक पेनेट्रेशन है. तो अगर वो पेनेट्रेशन है तो अब हम उसी को करेंगे. तो नेक्स्ट आर्टिकल वो भी लंडन ब्रदर्स ने ही दिया था कि मेसनर इफेक्ट के अंदर मैग्नेटिक फील्ड एकदम जीरो नहीं होता है, वो एक्सपोनेंशियली डीके होता है. यानी वो पेनेट्रेट करता है उस सरफेस के अंदर कहीं तक. और उसी देखो इन्होंने दिया था इक्वेशंस की हेल्प से, उसको एक्सपेरिमेंटली भी कंफर्म किया गया कि वो बात बिल्कुल एग्जैक्ट प्रिडिक्ट, वो बात बिल्कुल सही पाई गई है. नेक्स्ट टॉपिक वही है, लंडन पेनेट्रेशन डेप्थ. लंडन पेनेट्रेशन डेप्थ देखो इसके अंदर बच्चों, जैसे इमेजिनरी इफेक्ट है, इमेजिनरी इफेक्ट में क्या होता है, व्हेन t इज लेस देन tc देन b इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो. तो क्या ये जीरो जो b है ये हर जगह पे ऐसे ही है या सरफेस से
सरफेस पे, जस्ट सरफेस के नीचे भी जीरो है, लेकिन एक्सपेरिमेंटली ऐसा नहीं पाया गया। जो बी है वो पेनिट्रेट करेगा थोड़ा सा इसके अंदर तक, वो कितना पेनिट्रेट करेगा, कितनी वो डेप्थ होगी, उसी को लेके ये पेनिट्रेशन डेप्थ है। और ये भी लंडन ब्रदर्स ने ही एक्सप्लेन किया था यूजिंग दीज टू इक्वेशंस एंड मैक्सवेल इक्वेशंस। देखो वो कैसे किया था, अब यहाँ पे अब हम लेंगे, देखो ये इक्वेशन बच्चे, ये इक्वेशन आपको पता है, फोर्थ इक्वेशन, कर्ल ऑफ बी इज इक्वल टू म्यू नॉट जे एंड दिस थिंग। इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक का केस है तो ये टर्म जीरो हो जाएगी आपकी। फॉर इलेक्ट्रोस्टैटिक द कर्ल ऑफ बी, कर्ल ऑफ बी वुड बी इक्वल टू म्यू नॉट जे। अगर बात सुपर इलेक्ट्रॉन की है तो सुपर इलेक्ट्रॉन के लिए आपका क्या हो जाएगा, जे एस, फोर सुपर इलेक्ट्रॉन, फोर सुपर इलेक्ट्रॉन। ओके, अब आपका ये आ चुका है। नाउ टेकिंग ऑन, टेकिंग ऑन, टेकिंग कर्ल ऑन बोथ द साइड, सपोज इट इज इक्वेशन नंबर वन, बोथ साइड ऑफ अबो इक्वेशन, इक्वेशन वन क्या होगा, कर्ल ऑफ, कर्ल ऑफ बी इज इक्वल टू म्यू नॉट कर्ल ऑफ जी एस। और आपको पता ही है कि कर्ल ऑफ जी एस क्या है, तभी हमने इसका कर लिया इक्वेशन का, ये इक्वेशन आपको पता है क्या आएगा, नाउ दैट कर्ल वुड बी डेल, डेल डॉट बी माइनस डेल स्क्वायर बी इज इक्वल टू म्यू नॉट, कीप द वैल्यू ऑफ कर्ल ऑफ जी एस फ्रॉम द इक्वेशन नंबर, फ्रॉम द सेकेंड इक्वेशन, सेकेंड लंडन इक्वेशन, नाउ दैट वुड बी माइनस एन एस ई स्क्वायर बाय एम डी। ओके, नाउ फ्रॉम दिस सेकेंड मैक्सवेल इक्वेशन डाइवर्जेंस ऑफ बी इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो, सो डेल डॉट बी इज इक्वल टू जीरो, सो द इक्वेशन वुड बी डेल स्क्वायर बी, डेल स्क्वायर बी माइनस माइनस इज इक्वल टू म्यू नॉट एन एस ई स्क्वायर बाय एम बी। ये माइनस है, माइनस कैंसल, ठीक है, एंड दैट वुड बी यूर डेल स्क्वायर। अब हम इसको इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हैं, डेल स्क्वायर बी माइनस म्यू नॉट एन एस ई स्क्वायर बाय एम बी इज इक्वल टू जीरो, एंड दिस इज द डिफरेंशियल इक्वेशन, बिकॉज डेल स्क्वायर इज द डिफरेंशियल ऑपरेटर। अब हम थोड़ा सा सिंपलिसिटी के लिए हम सिंगल डायमेंशन की बात करते हैं, फॉर वन डायमेंशन ओनली, फॉर वन डायमेंशन, फॉर वन डायमेंशन लेट्स टेक दिस इक्वेशन वुड बी डी टू बी बाई डी एक्स स्क्वायर माइनस म्यू नॉट एन एस ई स्क्वायर बाय एम बी इज इक्वल टू जीरो। ओके, नाउ लेट्स सॉल्व दिस डिफरेंशियल इक्वेशन। हम यहां पे क्या करते हैं, ये देखो कॉन्स्टेंट है, सारे ये सब कॉन्स्टेंट है, हम दिस एंटायर कॉन्स्टेंट वुड बी टेकन एज वन बाय लैम्डा स्क्वायर, दिस एंटायर कॉन्स्टेंट। अब आप सोच रहे होंगे कि वन बाय लैम्डा स्क्वायर क्यों किया है, तो दिस इक्वेशन वुड बी डी टू बी बाय डी एक्स स्क्वायर माइनस बी बाय लैम्डा स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब अगर ये जीरो है तो इसको सॉल्व करो, देखो बच्चों, अगर मैं इसका सॉल्यूशन लिखूं, देखो अभी सॉल्यूशन आप डायरेक्ट लिख सकते हो, इट सॉल्यूशन वुड बी बी, एक बार हम लिखते हैं कॉन्स्टेंट, सम कॉन्स्टेंट बी नॉट एक्सपोनेंशियल ऑफ माइनस एक्स बाय लैम्डा। ये हमने देखो, ये एक बार इसको पुट करके देखो, हम इसको वेरीफाई करते हैं एक बार, बी इज इक्वल टू बी नॉट, लेट्स टेकिंग दिस डेरिवेटिव, डेरिवेटिव डी बी बाई डी एक्स वुड बी इक्वल टू बी नॉट, एक्सपोनेंशियल का आपका एक्सपोनेंशियल ही बचेगा, माइनस एक्स बाय लैम्डा। अब इसी का डेरिवेटिव करोगे तो क्या आएगा, माइनस वन बाय लैम्डा, माइनस वन बाय लैम्डा। नाउ टेकिंग अगेन डेरिवेटिव डी टू बी बाय डी एक्स स्क्वायर, अब माइनस बी नॉट बाय लैम्डा,
एक्सपोनेंशियल का, फिर एक्सपोनेंशियल बचेगा एक्सपोनेंशियल ऑफ माइनस एक्स बाय लैम्बडा, फिर वन बाय लैम्बडा आएगा, तो वन माइनस से माइनस खत्म, बी नॉट बाय लैम्बडा स्क्वायर, बी नॉट एक्सपोनेंशियल दैट वुड बी इक्वल टू बी बाय लैम्बडा स्क्वायर। अब इसको यहाँ पे रखो, यहाँ पे आप रखोगे तो बी बाय लैम्बडा स्क्वायर माइनस बी बाय लैम्बडा स्क्वायर एंड दैट इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो। इट मीन्स दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन, यही इसका सॉल्यूशन है ना। तभी हमने सिंपलिसिटी के लिए तो सारे कांस्टेंट थे, हमने इन सब कांस्टेंट को 1 बाय लैम्बडा स्क्वायर के इक्वल रख दिया। अब इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे देखो क्या है बच्चों, b नॉट तो कांस्टेंट क्वांटिटी है, दिस इज द एक्सपोनेंशियल फंक्शन माइनस, सो इट इज द डिके डिके वेयर दिस इज द कांस्टेंट, सो इट इज द एक्सपोनेंशियल डिके। नाउ b इज एक्सपोनेंशियली डिकेइंग इन द कंडक्टर, जैसे अगर आपका एक कंडक्टर है, ये देखो अब आपका कंडक्टर है तो सरफेस पे नहीं है आपका जीरो, इट इज एक्सपोनेंशियली डिकेइंग। कैसे एक्सपोनेंशियली डिके करता है, एक्स एंड बी एंड इट्स मैक्सिमम वैल्यू इज बी नॉट, सपोज इट इज द बी नॉट मैक्सिमम वैल्यू एंड फ्रॉम बी नॉट इट इज एक्सपोनेंशियली डिकेइंग, तो बी इज एक्सपोनेंशियली डिकेइंग। अब हम यहीं पे एक डेप्थ डिसाइड करते हैं, देखो ये बी नॉट की वैल्यू है कि जहां पे बी की वैल्यू बी नॉट बाय ई हो जाए, बी नॉट बाय ई, देखो बी नॉट बाय ई, मान लो मेरा बी नॉट बाय ई कहां हो गया, मान लो यहां पे हो गया, सपोज एट दिस वैल्यू ऑफ एक्स, सपोज इट इज दैट वैल्यू ऑफ एक्स एट विच यूर बी बिकम्स बी नॉट बाय ई, देन दैट वैल्यू ऑफ डेप्थ, दिस एक्स इज डेप्थ, दिस एक्स इज द डेप्थ, that value of x is known as the penetration depth, okay, and how we can determine that value, now put, now look at in this equation, when this would be b is equal to b naught by e, when e becomes equal to minus 1 only, means when lambda x becomes equal to lambda, when x becomes equal to lambda, only then b becomes equal to b naught by e, because b naught x become equal to lambda means minus 1, so minus e raised to power minus 1 means b naught by e, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यानी this is the, जो अब जो lambda के dimension है वो x के ही आए हैं, यानी अब आपकी lambda को हम कह सकते हैं कि it is the depth, it is the particular depth at which your b becomes equal to b naught by e, and this is known as the London penetration depth, और इसकी value क्या है देखो, now we know that 1 by lambda square, 1 by lambda square is equal to mu naught n s e square by m. So what would be the lambda? Lambda is equal to m by mu naught n s e square under root. Okay. So this is your London penetration depth. Parameters जो है उसी material के हैं, ठीक है? तो अब हर material के लिए London penetration depth अलग-अलग है। एक्सपेरिमेंटली उन मटेरियल्स का डेटा इकट्ठा किया गया, फिर एक्सपेरिमेंटली जो हमें लंडन पेनेट्रेशन डेप्थ मिली, थ्योरेटिकली उन्हीं मटेरियल्स के लिए हमें वही पेनेट्रेशन डेप्थ मिली। इसका मतलब है कि लंडन इक्वेशंस ने बड़े अच्छे से काम किया, उसने मैजनर इफेक्ट को एक्सप्लेन किया, उसने मैक्सवेल्स की जो मैक्सवेल इक्वेशंस की एम्बिग्युइटी को सॉल्व किया, और उसने एक पेनेट्रेशन डेप्थ भी मैथमेटिकली हमें दी जो एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई हुई। और आप एक चीज देखो, यही मैथमेटिक्स की ब्यूटी है, हमने कुछ भी अलग से नया कोई अजम्पशन नहीं किया, जस्ट जो हमारे पहले ही मैक्सवेल इक्वेशंस थी या इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की जो इक्वेशंस थी उसी से हमने सुपर कंडक्टिविटी को एक्सप्लेन किया, और लंडन ब्रदर्स ने भी यही किया था, ठीक है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, यहां पे इक्वेशंस की हेल्प से हम कुछ तो सॉल्व कर पाए, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो अब जो सुपर इलेक्ट्रॉन्स हैं, अब ये सुपर इलेक्ट्रॉन्स वी आर हैविंग अ न्यू टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो वो लंडन इक्वेशंस ने ऐसा कुछ एक्सप्लेन नहीं किया कि उसके अंदर क्या हो रहा है, वहां एटम्स और इलेक्ट्रॉन्स के अंदर कैसे इंटरेक्शन है, वहां दो इलेक्ट्रॉन्स के अंदर कैसे इंटरेक्शन है, यानी वो सुपर कंडक्टिविटी को कुछ हद तक बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन की, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो लंडन इक्वेशंस एक्सप्लेन नहीं कर पाई और लंडन ब्रदर्स एक्सप्लेन नहीं कर पाए। और ये जो टास्क किया
बार्डिन कूपर स्किफ ने, जो नेक्स्ट आर्टिकल आपका है, बार्डिन कूपर स्किफ थ्योरी यानी बीसीएस थ्योरी। बीसीएस थ्योरी, दिस थ्योरी इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ सुपर कंडक्टिविटी एंड दिस थ्योरी वॉज गिवन बाय बार्डिन कूपर क्रीफर इन 1957, दैट्स वाई इट इज नेम्ड एज ए बी सी एस एंड दे गॉट द नोबेल प्राइज इन 1972। थोड़ा सा टाइम में गैप है क्योंकि ये थ्योरी थी, उस थ्योरी को एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई होने में टाइम लगता है, बट दिस थ्योरी वॉज द रियल एक्सप्लेनेशन ऑफ सुपर कंडक्टिविटी। वो सुपर कंडक्टिविटी जो 1911 में क्योंस ने डिस्कवर किया था, 11 के बाद 1911 से 1957 तक उसकी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन हो पाई। आप ये देखो, लंडन इक्वेशंस में भी हमने कुछ एक्सप्लेनेशन किया है, लेकिन वहां पे जो E इज इक्वल टू जीरो एंड B इज इक्वल टू जीरो की कंडीशन को ही हम एक्सप्लेन कर पाए थे। लंडन ब्रदर्स की सॉलिड के अंदर या कंडक्टर के अंदर क्यों जीरो रेजिस्टेंस हो पा रहा है, वो कोई एक्सप्लेनेशन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की टर्म्स में नहीं दे पाए थे। ये जो एक्सप्लेनेशन है वो बीसीएस ने 1957 में दी थी, और उन्होंने उसको कैसे एक्सप्लेन किया था, दे अज्यूम्ड दैट देर आर न्यू टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉन इन सेम वे, जैसे लंडन ने भी अज्यूम किया था सुपर इलेक्ट्रॉन, लेकिन यहाँ पे उन्होंने वही अज्यूम किया कि कुछ अलग तरह के इलेक्ट्रॉन्स हैं। वो अलग क्यों है, क्योंकि जो आपके सिंपल इलेक्ट्रॉन्स हैं वहां पे क्या है, नेगेटिव चार्जेस है एंड वी नो दैट सेम चार्जेस ऑलवेज रिपेल ईच अदर, तो उनमें रिपल्शन होगा। लेकिन यहाँ पे जो उन्होंने इलेक्ट्रॉन्स अज्यूम किए, वो ऐसे पेयर उन्होंने अज्यूम किया कि जहां पे उनके बीच में रिपल्शन है ही नहीं, दो इलेक्ट्रॉन है लेकिन वो एक ऐसा पेयर है जिसमें अट्रैक्शन है, वो अपनी एनर्जी को एक्सचेंज कर सकते हैं, लेकिन वो ऐसे एक्सचेंज करते हैं कि वह एनर्जी का कोई लॉस ही नहीं होता, और एनर्जी का लॉस जो आपका होता था वो कोलिजन से होता था, और उसी कोलिजन को हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो यहां अगर कोलिजन रहा ही नहीं तो रेजिस्टेंस कैसे रहेगा। तभी उसने बोला कि जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, जो नया पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, उसी को नाम दिया कूपर पेयर का, दैट्स व्हाई दिस थ्योरी इज बेस्ड अपॉन कूपर पेयर। अब बात यही आती है कि हम ये नई तरह के इलेक्ट्रॉन को फील कैसे कर सकते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है कि दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्शन हो ही ना। तो उसी चीज को अच्छे से फील करने के लिए हम दोबारा से एक बार फिर चलते हैं कंडक्टर के अंदर, और उसकी सुपर कंडक्टिंग स्टेट में हम जाके देखते हैं कि वहां दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच में इंटरेक्शन कैसे होता है। तो बच्चों चलें, अब हम चलते हैं कंडक्टर के अंदर। अब हम इस कंडक्टर के अंदर इसके लैटिस आयंस को देख पा रहे हैं एंड दे आर वाइब्रेटिंग बिकॉज नाउ वी आर एट रूम टेम्परेचर। अब क्या होगा कि अगर हम टेम्परेचर को कम करते हैं तो उनकी वाइब्रेशंस कम होंगी, जीरो पे बिल्कुल फ्रीज हो जाएंगी। अब एक अगर इलेक्ट्रॉन इन लैटिस आयंस के अंदर से मूव करता है तो होगा क्या कि उस नेगेटिव चार्ज की तरफ ये सारे लैटिस आयंस का अट्रैक्शन होगा। उस अट्रैक्शन की वजह से फिर वाइब्रेशन आएंगी, यानी दे ऑल आर अट्रैक्टिंग टुवार्ड द नेगेटिव चार्ज। अब इस अट्रैक्शन की वजह से क्या होगा कि जहां भी वो नेगेटिव चार्ज होगा उसकी तरफ एक पॉजिटिव चार्जेस कि गैदरिंग का एक क्लाउड बनेगा। इस क्लाउड से होगा क्या कि वहां पे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज अपीयर होगा और ये पॉजिटिव चार्ज एक दूसरा इलेक्ट्रॉन जो कि दूर है उसकी तरफ वो अट्रैक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है तो जो दूसरा इलेक्ट्रॉन है उसका अट्रैक्शन होगा। आपको पता है कि दो चार्जेस रिपेल करते हैं आपस में, लेकिन यहाँ पे होगा क्या कि ये दो अलग अलग चार्जेस, क्योंकि एक जो इलेक्ट्रॉन है जो लैटिस आयंस के अंदर से है वो पॉजिटिव चार्ज को प्रोड्यूस करेगा, वो पॉजिटिव चार्ज दूसरे इलेक्ट्रॉन को जो कि उससे 100 to 1000 एटम्स दूर है वो अट्रैक्ट करेगा। तो यहाँ पे एक अट्रैक्शन की वजह से कूपर पेयर होगा, इसी को हम कूपर पेयर बोलेंगे। अब अगर रूम टेम्परेचर भी है तो भी कूपर पेयर तो रहेगा ना। अब आपका अब इस कूपर देखो, एटम्स के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो आपके क्या होते हैं, फर्मियोन्स, और फर्मियोन्स की प्रॉपर्टी आपको पता है कि एक स्टेट में एक ही फर्मियोन हो सकता है। बात आई कि कूपर पेयर क्या है। अब कूपर पेयर है जिसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के अंदर क्वांटाइज्ड पार्टिकल होते हैं फोटोन, वो क्या होते हैं, बोसोन्स। अब फर्मियोन्स कभी भी एक सिंगल स्टेट में हो ही नहीं सकते, लेकिन जो आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अलग अलग स्टेट में होंगे। अब यहाँ पे अगर ये बोस
जो कूपर पेयर्स हैं वो बोसोन्स हैं, तभी जो बोसोन्स हैं वो जो दो पेयर हमने दिखाए वो एक स्टेट में आ सकते हैं। यानी अब आपके कूपर पेयर्स की जो ग्राउंड स्टेट है वो क्या होगी, जितने भी आपके कूपर पेयर्स हैं। अब ये देखो जो दो कूपर पेयर्स हैं ये दोनों फर्मियोन्स तो है नहीं, ये आपके बोसोन्स हैं, तभी क्या होंगे, जितने भी आपके कूपर पेयर्स होंगे वो सारे ग्राउंड स्टेट में होंगे क्योंकि ये बोसोन्स हैं और ये आपकी ग्राउंड स्टेट होगी बीसीएस थ्योरी के अकॉर्डिंग सुपर कंडक्टिंग स्टेट में। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आप देखो कि बाकी जो कूपर पेयर हैं वो फ्लो कैसे करते हैं। देखो हर दो चार्ज आपस में कूपर पेयर बनाएंगे, अब यहाँ पे जो फ्लो होगा व्हेन सम इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड इन वन डायरेक्शन, तो होगा क्या बच्चों, एक साइड आपकी पॉजिटिव होगी तो वो पॉजिटिव की साइड जाएंगे, तो देखो यहाँ पे भी फ्लो कर पा रहे हैं। और ये देखो सिर्फ वाइब्रेशंस आपको फील हो रही हैं, यानी फोनोन की टर्म्स में, बोसोन की टर्म्स में कोई भी कोलिजन यहाँ पे नहीं है। और अगर कोलिजन नहीं है बच्चों तो रेजिस्टेंस आपका क्या हो गया, ऑटोमेटिक ऑलमोस्ट जीरो। और यही वे है कूपर पेयर्स का फ्लो करने में, और यही एक्सप्लेनेशन है सुपर कंडक्टिंग स्टेट की। और ये आपकी जो है लोएस्ट ग्राउंड स्टेट है किसकी, आपकी कूपर पेयर्स की, जिसको क्योंकि हम बोसोन्स बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे सुपर कंडक्टिंग स्टेट में करंट का कैसे फ्लो है, जस्ट वाइब्रेशन की टर्म्स में है, ये वाइब्रेशंस की टर्म्स में दिखाया हुआ है। आपने देखा बच्चों मटेरियल के अंदर कि कैसे दो इलेक्ट्रॉन आपस में इंट्रैक्ट करते हैं विदाउट एनी कोलिजन, दैट्स व्हाई देयर वुड बी नो रेजिस्टेंस एंड योर सब्सटेंस बिकम्स सुपर कंडक्टर। अब इसी को हम इसी को सिंगल की जो दो इलेक्ट्रॉन आपस में बीच में जो लैटिस की वाइब्रेशन से जो फोनोन फील्ड से इंट्रैक्ट करते हैं उन्हीं को हम कूपर पेयर बोलते हैं। तो हम ब्रीफ कर सकते हैं पूरी बीसीएस थ्योरी को एक सिंगल लाइन में, वो आपकी लाइन क्या होगी, दैट इज वी आर गेटिंग द कूपर पेयर ओनली बिकॉज ऑफ दिस लाइन, इलेक्ट्रॉन लैटिस इलेक्ट्रॉन इंट्रैक्शन वाया अ फोनोन फील्ड। ये क्लियर है बच्चों, आई एम रिपीटिंग अगेन, दैट इज इलेक्ट्रॉन लैटिस इलेक्ट्रॉन इंट्रैक्शन वाया अ फोनोन फील्ड। इसी लाइन को हम थोड़ा सा रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं कैसे, सपोज वी आर हैविंग लैटिस आयन और एटम एंड वन इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन नंबर वन इज मूविंग टुवर्ड दिस लैटिस आयन विद द वेव वेक्टर के वन। अगर ये इसकी तरफ आएगा तो यहाँ पे क्या होगा, डिस्टॉर्शन होगा, यानी कुछ वाइब्रेशन ये ट्रांसफर करेगा, ये कुछ मोमेंटम ट्रांसफर करेगा। सपोज देर इज ए वेव वेक्टर इक्विवेलेंट टू मोमेंटम ट्रांसफर वुड बी द क्यू, तो क्यू इसने ट्रांसफर किया तो इस इलेक्ट्रॉन के पास क्या बचा आपका, देन द नेट वेव वेक्टर आफ्टर इंटरेक्टिंग विद द लैटिस आयन वुड बी के वन माइनस क्यू। ओके, अब ये एक अनदर लैटिस आयन है, यहाँ पे आपका वाइब्रेशन जाएगा, उसके साथ क्या करेगा, एक और इलेक्ट्रॉन इंट्रैक्ट करेगा, इलेक्ट्रॉन नंबर टू, एंड सपोज इट्स वेव वेक्टर बिफोर इंट्रैक्शन वुड बी द के टू, एंड आफ्टर इंट्रैक्टिंग विद दिस लैटिस आयन दिस लैटिस ट्रांसफर्ड इट्स मोमेंटम टू दिस अनदर इलेक्ट्रॉन, सो योर देन वेव वेक्टर, देन द वेव वेक्टर आफ्टर द इंट्रैक्शन ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन वुड बी द के टू प्लस क्यू। ओके, नाउ बिफोर इंट्रैक्शन वी हैव टू इलेक्ट्रॉन के वन के टू, वी हैव टू इलेक्ट्रॉन विद द वेव वेक्टर के वन के टू, एंड आफ्टर इंट्रैक्शन वी आर हैविंग द टू इलेक्ट्रॉन विद द वेव वेक्टर के वन माइनस क्यू एंड के टू प्लस क्यू, मीन्स क्यू वेव वेक्टर इज ट्रांसफर्ड विदाउट एनी कोलिजन। ओके, दैट्स व्हाई दे आर नोन एज कूपर पेयर, सो के वन माइनस क्यू एंड के टू प्लस क्यू, सो दिस पेयर इज नोन एज द कूपर पेयर। अब कोई कोलिजन नहीं हुआ, एनर्जी का ट्रांसफर हुआ, रेजिस्टेंस हुआ ही नहीं, दैट्स व्हाई योर सब्सटेंस बिकम्स सुपर कंडक्टर। क्लियर बच्चों, यही सुपर कंडक्टिविटी की एक एक्सप्लेनेशन है, तो इसी से हम सुपर कंडक्टिविटी को फील कर सकते हैं। क्लियर, तो देखो बच्चों हमने आज के वीडियो में जो हमने पहले जो सुपर कंडक्टिविटी के अंदर थोड़ा सा बेसिक किया, उसके बाद हमने लंडन इक्वेशंस को किया, फिर हमने लंडन पेनेट्रेशन डेप्थ किया, और फिर उसके बाद सुपर कंडक्टिविटी की एक्सप्लेनेशन जो बीसीएस थ्योरी है हमने उसको किया। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, अगर कुछ पोर्शन समझ में नहीं आता है तो आप उसको बार बार देख सकते हैं, अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो नीचे कमेंट्स में आप कमेंट डाल सकते हैं,
या मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, लेकिन आपको इम्पोर्टेंट बात क्या है कि आपको ये लिख के देखना पड़ेगा और आपको इस चेन को, हम देखो कि हमने सुपर कंडक्टिविटी के अंदर जो एक्सपेरिमेंट थे उस एक्सपेरिमेंट के क्या रिजल्ट आए और उन रिजल्ट्स को हमने कैसे मैथमेटिकली एक्सप्लेन किया। पहले लंदन ने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया, फिर उसके बाद बीसीएस ने एक्सप्लेन किया, तो हम इस पूरी चेन को हम फील कर सकते हैं और बीच में क्या रिजल्ट्स आए और उसकी क्या एप्लीकेशन होंगी ये हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब तक आप इसके न्यूमेरिकल नहीं करोगे तब तक ये आपको रियलिटी में फील नहीं होगा। कुछ न्यूमेरिकल्स मैं भी करवाऊंगा जो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं पोस्ट करूंगा बच्चों, ठीक है। तब तक आप इसको समझने की कोशिश करें और अच्छे से समझें। आई एम श्योर कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं और आप जो अपने जो बीएससी फाइनल ईयर के बाकी जो आपके फ्रेंड्स हैं, जो आपके कलीग्स हैं, उसके साथ ही आप शेयर कर सकते हैं। तो ठीक है, अब हम बाकी नेक्स्ट टॉपिक जो हमारी एप्लीकेशन बची है, एसी डीसी जो सबसे इफेक्ट बचे हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ओके बच्चों, ओके बाय, ऑल द